किसी गाड़ी के इंजन से भाई बहुत तेज आवाज आती है तो किसी गाड़ी के इंजन से भाई बहुत ही कम आवाज आती है। इस चीज के भाई दो इंपॉर्टेंट कारण रहते हैं, जो कि है भाई पहला कि अपन की पेट्रोल गाड़ी के अंदर से भाई बहुत ही कम इंजन नॉइस आती है, और बात करें भाई डीजल की तो भाई डीजल इंजन में से भाई बहुत ज्यादा ही नॉइस आती है। लेकिन बात करें अपन दूसरे कारण की तो भाई दूसरा कारण ये है कि पेट्रोल इंजन के अंदर भाई स्पार्क प्लग होता है और डीजल इंजन के अंदर स्पार्क प्लग नहीं होता है, तो भाई कहीं ना कहीं ये भी बहुत मायने रखता है इंजन के अंदर। अब भाई इस चीज के बारे में डिटेल में मैं अगली वीडियो में बताऊंगा।